तो ये है नॉइज़ एयरबड्स मिनी और ये है इसके जो बर्ड्स हैं बेसिकली इसके अंदर से, ठीक है। तो अब मैं इन बर्ड्स को एक्टिवेट करके दिखाने वाला हूँ ताकि आप भी अगर कोई नया बर्ड्स खरीदो कभी भी तो उसे एक्टिवेट कैसे करना है आपको पता हो, ताकि वो बिल्कुल सही से काम करे। मतलब ऐसा ना हो कि यहाँ वहाँ आवाज़ आ रही हो और जो माइक है किसी का काम ना करो। तो कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। ऐसा ही करना है बिल्कुल। सबसे पहले तो आपको अपने डब्बे को खोल लेना है जो भी आपका बर्ड है, ठीक है। उसके बाद में इसके नीचे एक तरह की जो टेप होगी उसको हटाने के बाद में इसको सीधे ऐसे करके इसके अंदर डाल देना है, ठीक है। इसको जैसे कि मैंने डाल दिया, देखो एक की लाइट जलना शुरू हो गई, ठीक है। अब मैं इसको भी डाल देता हूँ तो दूसरी की भी लाइट जलना शुरू हो जाएगी। अब दोनों की लाइट एक साथ जल रही है, ठीक है। एक बार मैं जूम सही करके दिखा दूँ, देख सकते हो यहाँ पर लाइट जल रही हैं एक्चुअली, ठीक है। अब इसको मैंने, ये बंद हो गया अपने आप ही, मुझे करना था एक्चुअली तो, लेकिन देखो नीचे लाइट जल रही है। अब आपको क्या करना है कि जैसे अगर आपके में कोई बटन है ना, तो इस बटन को 6 सेकंड तक दबाए रखो। 6 सेकंड दबाने के बाद में ये जो सारा डेटा है वो रीसेट हो जाएगा एंड आपका ब्लूटूथ बिल्कुल सही से वापस वर्क करने लगेगा। अगर नया भी लिया है तो भी कर लेना।